ये सो क्या रही है मस्ती से? चिकू तोड़ो नहीं। देखिए इसका मोह मोह हो रहा है। दोनों का मोह मोह हो रहा है। चिकू आपका क्या हो रहा है? मुँह में पूरा सीख ली है। पार्क में मिला है एक दोस्त पार्टी कर रही है बाप और खेल रही है। का दोस्त है ये। छुट्टी हुई ना चाहिए ना आया काल में ऐसू स्कूल जाना मुझे बोला चलो चलो चले चला जाए। चलिए चलो बेटा। अभी मेरा नंबर पर रख दे चल रख देता हूँ। सुने क्या बोल रहा है? मम्मी खाने वाला गार्डन में जाइए। अकेला है ना तो। पापा चलो यो टॉय ट्रेन से कहाँ जा रही हो? जंगल। जंगल में क्या देखोगी? यहाँ बैठो बैठो बैठो। बाप रे ट्रेन से जाओगी ना तो टाइगर अटैक कर देगा। देखो पापा गाड़ी चला रहा है। चलो बाय कर दो सबको। स्टेशन से खुल गई है गाड़ी। चिकू छुक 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 पाखी मजा आ रहा है। पकड़ लो। आया मुझे बेटा में। वाओ हम पता नहीं। ट्रेन चली छुक छुक छुक। गाड़ी देखो गाड़ी आया छुक छुक। गाड़ी में बैठो सब चढ़ चढ़ चढ़। देखो देखो तुम्हारा दोस्त हिप्पो कुछ नहीं बोल रहा। पूछो हिप्पो कुछ तो बोलो। ट्रेन चढ़ी ट्रेन चिक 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 चिक।